पिछले बार आपने देखा होगा कि मैं आया था अमृतसर और मैंने जस्ट मन चला मेरे ब्लॉग खत्म हो गया था। तो मैं अमृतसर से ब्लॉग शुरू करते हैं वाला, तो वेलकम टू न्यू ब्लॉग। और अभी मैं हूँ मार्केट में, अमृतसर में लंच करने आया हूँ। तो ये मेन्यू है यहाँ का, ये देख लो। मैं रेट वगैरह सब देख रहे हो क्या क्या मिलता है। मेनली तो हमें नॉर्थ इंडियन चाइनीज से मिलता है। और रेट तो मैं देखा ठीक है, यहाँ के उधर है ही नहीं है। जब खाना मंगाता हूँ तो बताता हूँ क्या मंगाया मैंने। तो मैं खा रहा हूँ बिरयानी और कढ़ाई चिकन। और उनकी जो बिरयानी थी ना, बहुत बेस्ट थी। तो चावल चावल की जो क्वालिटी थी, मतलब लग रहा है ना हाई क्वालिटी चावल से बनाए हैं। तो कई जगह होता है चावल ना थोड़े वो रखते हैं, चिपके चिपके से। ये एकदम एक एक दाना था चावल का और अच्छा लग रहा था बहुत। और चिकन भी बहुत स्वाद था, तो मज़ा आ गया था खाना खाने में। तो लंच कर लिया मैंने और अब बना रहा हूँ होटल में। तो मैं मिलता हूँ आपको। तो अब मैं आ गया होटल में। तो जल्दी से रूम टूर लेता हूँ। आज मैं रुका हूँ फेयरफील्ड में, मैरियट अमृतसर में। में घुसेंगे वैसे ही। ये स्विच है होटल को, वॉशरूम में तो बाद में लगाऊंगा। और आयरन है, एक सेफ है ऊपर स्लीपर से नीचे, और प्रेस भी है वैसे। और ये रहा बेड मेरा, मतलब होटल का। तो यहाँ पे साइड में रिमोट पड़ा हुआ टीवी का, और यहाँ पे टेबल है। ये तो वो है डिटेल वैसे खुली हुई है डायरेक्टली। और बेड के ऊपर ना बहुत सुंदर से स्क्रीन टी बनी हुई है, और साइड में सोफा पर चेयर बनी हुई है साइड में। और सामने ही बेड के टीवी लगा हुआ है, जिसमें इनकी अपनी ऐड चलती है होटल वालों की, मेरे डोलो की। तो ये है वर्किंग डेस्क है, इसमें चेयर है और पानी की बोतल भी हुई है, और कॉम्प्लीमेंट्री जो होता है चाय का वो पड़ा हुआ है। और लैम्प भी है साथ में। ऐसा व्यू डिसेंट है, मतलब डिसेंट भी नहीं है, पॉजिटिव होता है ना, मजा आता। ठीक है मुझे भी को ना खाने की, तो मैंने खाया था मक्खन में, मैं बताया था बहुत स्वाद है वो। तो बिल आया था ना, बहुत क्वालिटी था, 4,000 रुपये आया था बिल। और 15 बंदे थे, मतलब पर बंदा 250 आस पास हुआ। तो आई थिंक बहुत क्वालिटी था। डिनर मैंने यहीं पे किया है इंक्लूडेड यहाँ पे बफे में। तो अभी रात को दिखाऊंगा यहाँ कितना पे किया मैंने। उसके अलावा कल की वीडियो को वेट करना पड़ेगा, तो उसकी वेट करना आप। अभी वॉशरूम में काटूँ आपको इनका वॉशरूम। और ये वॉशरूम है, बाउंड है, और ये शावर एरिया है। मतलब वॉशरूम अच्छा है इनका, काफ़ी सुंदर टाइल है ना, ये डिज़ाइन टाइल का वो बड़ा अच्छा है। तो वैसे तो हर होटल में होता है फ़ोन रिसेप्शन में बात करने की सर्विस के लिए। पर इनका जो फ़ोन है ना बड़ा यूनिक है। इसमें आप अलार्म लगा सकते हो, ब्लूटूथ स्पीकर गाने सुन सकते हो, अपने फ़ोन में टैप कर सकते हो वायरलेस चार्जिंग से। तो भैया, और अलार्म भी लगा सकते हो अपने लिए। तो भैया ये स्पीकर बड़ा ग्रेट है वैसे। तो एक बात है, यहाँ पे वाईफाई बच्चे रहने का, फिर वो अपना अलग से राउटर लगा है वाईफाई का। शायद ये राउटर ये है, वाईफाई का मुझे लग रहा है राउटर है तो स्पीड मिलेगी इंटरनेट की। तो दोस्तों रूम में आके थोड़ा रेस्ट करके अब मैं जाऊँगा ग्वालियर साहब दर्शन करने के लिए। मैं लोकेशन पर बता देता हूँ होटल के। होटल है ये फेयरफील्ड में मैरियट, सिर्फ 500 मीटर है रेलवे स्टेशन से अमृतसर के। और गोल्डन टेम्पल से 3.5 किलोमीटर है। तो हाँ, गोल्डन टेम्पल जाना और आपने तो आप ये रिक्शा ले सकते हो, आराम से बंद हो गए। यहाँ पे ऊबर ओला भी ले सकते हो, 100-150 रुपये लगेंगे उसमें भी। तो ये हमारे होटल का कोर्ट यार्ड, मतलब पार्ट वेड होता है ना, मेन गेट से लेके एंट्री तक वो है ये। पेड़ लगे हुए हैं हर जगह, अच्छा लग रहा है ये, पर लाइटें भी लगी हुई है। मतलब सुंदर है, ग्रीनरी भी है और साफ भी है। और ये होटल के बाहर है देखो, रिक्शे वाले खड़े हुए हैं। तो मतलब वहाँ पे रिक्शे खड़े हुए हैं, और रोड भी चल रही है, मतलब रिक्शा लेना हो ऑटो लेना हो आपको मिल जाएंगे आराम से। तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। गुरुद्वारे होके आ गया हूँ। गुरुद्वारे में मैंने बाहर से मसा देख लिया अभी, क्योंकि सुबह जाना है मैंने, और बस अच्छा। तो मैंने कहा बाहर से मसा देख लिया, और जो सीरा साहब वाला वहाँ हुआ हूँ। तो सुबह रहूँगा 3 बजे, जब ब्रश का होता है, आराम से दर्शन करूँगा गुरुद्वारे के। और अभी होटल में आ गया अपने, और अब डालूँ जर्न करने के लिए नीचे इनके रेस्टोरेंट में। तो ऐसा कुछ है इनका डिनर बफे। और इसमें बहुत सारे आइटम हैं। मेन कोर्स भी है, चाइनीज भी है, और ये सलाद है सारे।
वैसे मैक्सिकन भी था, सूप है यहाँ पे, बहुत कुछ था। तो धीरे धीरे करके देता हूँ, बताता हूँ टेस्ट कैसा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो सुबह सलाद ले आऊँ मैं, कौनी सलाद था। एक ये सलाद जो है ना, जो उसमें कटोरी में है, बड़ा सारा मशरूम का सलाद था, बहुत सारा 3 से 4 चीज़। तो हमें चिकन है, एक चिकन कॉम्पो, तो ये आ गया पनीर टिक्का। और टेस्ट में बड़ा अच्छा था ये। एंड पीस भी ज़्यादा बड़े नहीं थे, और अच्छा लग रहा था ये। और उसके बाद आई थी फिश, साथ में फिश चली थी, मतलब नाम से डॉल था वहाँ पे। और ये बहुत स्वाद थी। और इसमें बात पता क्या थी, इसके अंदर ना काजू डले हुए थे, मतलब पूरे ऊपर ना सीजनिंग हुई थी, काजू हो गई। और फिश क्रिस्पी भी थी, तो मज़ा आ गया इसको खा के तो। वैसे तो मेन कोर्स में बहुत कुछ था, तो मैं अपने लेके आऊँ कढ़ी चावल। और ये माइंड ब्लोइंग ब्लोइंग है एकदम, एक नंबर के है कढ़ी चावल, बहुत स्वाद है। जो पकौड़े हैं ना, सॉफ्ट सॉफ्ट है, छोटे छोटे, तो अच्छा लग रहा है खा के इसको। और ये सर डेजर्ट काउंटर है, मैं कह सकता हूँ ये मतलब वन ऑफ द बेस्ट डेजर्ट काउंटर है। इसमें मतलब जो चीज़ें थी ना, बहुत अच्छी अच्छी थी। मतलब जो मेरी फेवरेट चीज़ है वो भी थी इसमें, बताता हूँ क्या थी। तो यहाँ पे था मलाफी पाए, तिरामिसू और चॉकलेट टार्ट। तो मलाफी पाए और तिरामिसू जो फेवरेट है मेरे, और मज़ा आ गया। ठीक। जो डेजर्ट ट्राई करा है मैंने अभी, मलाफी पाए 10 आउट ऑफ 10, तिरामिसू 10 आउट ऑफ 10, चॉकलेट टार्ट थोड़ा अच्छा नहीं लगा मुझे, पर ठीक है वो भी। बाकी बाकी सब भी था, आइसक्रीम भी थी, हलवा भी था, गुलाब जामुन भी था, तो ये दोनों तो बेस्ट थे एकदम। और मेरे को अच्छे लगते हैं, मैं ये ट्राई करेंगे। डिनर करके मैं आ चुका हूँ अपने रूम में। डिनर तो वैसे और बहुत अच्छा था, पर जो एक दो चीज़ें तो मैं सबसे बेस्ट लगी थी मुझे, वो थी फिश, आज भी अच्छे थे। और जो सबसे बेस्ट लगा मुझे आज डेजर्ट भी है, दो चीज़ थी, तिरामिसू और बर्फी पाई फेवरेट थी। बाकी उसके अलावा भी दिन रोटियाँ खाई थी मैंने वहाँ पे, वो भी बहुत स्वाद थी। बट वहाँ पर भी कह रहे वैसे ज़्यादा स्वाद था बहुत यहाँ का। दिन रोटी भी बहुत स्वाद थी, वो खाई थी। और जश्न हो पाए फिर कोई बन कल सुबह हो रहेंगे। वो अगले ब्लॉग में देख लेना प्रकाश के। प्लान करता हूँ कि जल्दी सोऊंगा, तभी जल्दी उठूँगा, ब्रेकफास्ट करके निकल जाऊँगा। दो एक ही ब्लॉग में आ गया वो, कल के ब्लॉग में। इसमें मैं ये भी बताऊँगा कितना मैं पे करा इस पूरे से का। तो इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर वीडियो जल्दी आएगा उससे लाइक करना। गुड बाय।